लें जी दोस्तों, चेक करें वीडियो को। सबसे पहले आपने करना क्या है, वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ये सिलिकॉन गन को खोल रहा है बंदा, सिलिकॉन गन को अब खोल दिया। अब दूसरी तरफ से इसने लगा दिया है, चेक करें जी दोस्तों। तो अब ये क्या करेगा, अब इसको देखते हैं भाई साहब। ये चेक करें जी दोस्तों, सिलिकॉन गन को खोल के लकड़ी के साथ है ना फिटिंग कर दी है। फिटिंग करने के बाद अब ये चेक करें जी दोस्तों। अरे भाई कमाल का यार आइडिया इस बंदे ने लगा दिया। ठीक है दोस्तों, ये चेक करें, पीछे से लकड़ी लगा दी है, ठीक हो गया जी। ये चेक करें इस बंदे ने क्या तैयार किया है, अभी ये आपको पता लग जाएगा। ठीक है, ये चेक करें जी दोस्तों। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें जी। इस तरह आप भी कर सकते हैं दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो अच्छा सा कमेंट कर दें और वीडियो को लाइक जो है ना